नियंत्रित व्यवस्थित स्थिति आने अंतत ग्रहणीयता आवश्यक ग्रहणीयता से तीनटा कथा आवश्यकता कहे ता जरिया किसी ग्रहणीयता संभव हो पारे। आत्मोद्यम, मेडिटेशन एवं प्रेम। मु अति दार्शनिक कथा गुड़ा बेले बेले बुझीपार इतिहास मनीष बेले बेले अनेक अति क्लिष्ट दर्शन मोर छोट मुंडे बसे ना जहाँ मोर से प्रियतम छात्र मु अनुभव कली से अंत जो बौद्धिकता जो पांडित्य जो पारदर्शिता जो योग्यता एवं भारतीय दर्शन एवं सामग्रिक विश्व दर्शन मानवीय दर्शन ए क्षेत्र में जो पांडित्य से मोठार बहुत उच्चरे एक कथा मो अत्यंत विनम्रता सहित ग्रहण कर मोर कंठा ना। ईश्वर आशीर्वाद करूँ से जो नया तथ्य उपस्थापन करने जो योग्यता रखिंट ऊर्ध्वमुखी हो एवं जगतर कल्याण उपयोगी हो ना सब अंत जहाँद्वारा जगतर कल्याण है मनुष्य समाज कल्याण है से शास्त्र तत्व मो विश्व मो अवबोध भर मुझे कहूँ अनावश्यक बेले बेले मो बेले बेले भावे ये जो आलोचना चक्र मध्यम जहाँ हूँ आम फरीगला ये हल बाहर गलापर आमको केते प्रज्वलित करते अनुप्राणित कर अति विनम्रता से अनुरोध करी ये जो समग्र आलोचना जिते आलोचना होमको केवल आह्लादित करूँ न करूँ विमोहित न करूँ आम भर एक नूतन स्पंदन नूतन प्राण प्रतिष्ठित करदे जहाँ आमको परवर्ती काल में जगतर सामान्य आम साध्य मते कल्याण करने प्रति करने आम भर एक नुआ युग सूत्र स्थापित कर। धन्यवाद। नमस्कार। आप मैंने वक्ता को यदि किसी प्रश्न पचारे चाहिए कहले साइंस फिलोसफी और स्पिरिचुअलिटी आपण कहले साइंस मुझे साइंस के साइंस आपण कहले साइंस कॉज ऑफ फिजिकल बीइंग को रिलेट हो तो शायद तासे के तुम कहीं जदि साइंसटा केवल कज इफेक्ट हम और फिजिकल भी हम ताले आम डॉक्टर सृष्टि करवा इंजीनियर सृष्टि करवा मनी मेकिंग इंस्टीट्यूशन सृष्टि करवा जोटा आम बर्तमान समस्या हो बहुत लोग अच्छा इंजीनियर डॉक्टर होती पैसा रोजगार कर बेस अपराध किंतु आम के आइनस्टाइन दिए कि गोटे आइनस्टाइन केतबे जो आपणकर साइंस फिलोसफी आउ स्पिरिचुअलिटी तीनटा एकाकार दे आर कोरिलेटेड से तीनटा जिन जब एकाठी होता गोटे आइनस्टाइन तैयारी से भारत में आईटी इंजीनियर किए डॉक्टर किए कि आइनस्टाइन किए जोटा 5000 वर्ष तले 10,000 वर्ष तले थिला आम ऋषि मैंने साइंटिस्ट थे से फिलोसफर थे से भी स्पिरिचुअली बहुत यही जिनसा आम पिला भितर आम देश में गोटे बहुत बड़ भाव में आम आपने प्रोफेसर अच्छा ये जिनसा को चारिड़ पचार करूँ जे यही जिनसार अभाव ही भारत में आज मैंने गोटे ग्रांड डेफिसिट देखा आम देश में कहीं रिसर्च करूना आम देश में कहीं भल काम करने चाहूना आम देश में आइनस्टाइन तैयारी ना आम देश में नोबेल लॉरेट तैयारी केवल मैन मेकिंग मेसीन मनी मेकिंग मेसीन केवल डॉक्टर यहाँ मोर मतामत आप विषय कौन कह नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज ये कौन नेचर कथा कहले नेचर ऑफ मैन
the nature of man, the physical, mental, and supramental, again, spiritual. बाह्य परिवेश एमर किसी प्रभाव अच्छे ना खाली मनुष्य कंट्रोल द्वारा यह संभव कि प्रकार प्रभाव अच्छे बाह्य प्रकृति कि प्रकार प्रभाव अच्छे जो मनुष्य प्रकृति नेक्स्ट क्वेश्चन I have a suggestion for this forum particularly. We are coming here to pass some quality. Our main attraction is to listen to the speaker only. So while briefing or while talking about the speaker, there should be a specific time, 5 minutes maximum. Otherwise, what I have felt for the last 3-4 times I have come here, always it is becoming boring after the speaker has spoken. नेक्स्ट क्वेश्चन ଆଉ କାହାର କିଛି ଅଛି ପଚାର ଦଉଛୁ ଏକାଥରେ ମୁଁ କହିଦେବି ତାପରେ କିଛି କାମ କରିବା vote of thanks that you know is next question Thank you for your suggestion. Your name please? Dr. जितेंद्र किशोर As a first time student, thank you for your comment. Generally science के लिए कौन पूछते हैं? General science requirement. What is science? Science means the systematic knowledge in a discipline. Science means the systematic knowledge in a discipline. Underline करते हैं. ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ କିଚେନ ରୁମକୁ ଯିବା ରୋଷେଇ ଘରକୁ ଯିବା ରୋଷେଇ ଘରେ ମା ରୋଷେଇ କରୁଛନ୍ତି ମା ତ ଚିନ୍ତା କରୁଛନ୍ତି ଯେ ମୁଁ ଆଜି ରୋଷେଇ କରିବି ଆଜି ଏଇ ଆଇଟମ୍ କରିବି ଏଇଟା ହେଉଛି ତାଙ୍କର ଦର୍ଶନ ତାଙ୍କର ଫିଲୋସଫି ତାଙ୍କର ଚିନ୍ତା କଲେ ମୁଁ ରୋଷେଇ ଘରୁ ଆଇନଷ୍ଟାଇନ ଘରକୁ ଯିବି ରୋଷେଇ ଘରକୁ ଯିବା ପୂର୍ବରୁ ମା ଚିନ୍ତା କରୁଛନ୍ତି ମୁଁ ଆଜି ରୋଷେଇ କରିବି ଆଜି ଏଇଆ ରାନ୍ଧିବି ଆଜି ଘରକୁ ଗେଷ୍ଟ ଆସିବେ ବା ଆଜି ସ୍ୱାମୀଙ୍କର ଆଜି ଏଇଆ ଇଚ୍ଛା ତାଙ୍କୁ ଗୋଟେ ପକୋଡ଼ି କରିବି କି ଆଳୁଚପ କରିବି ଯେଉଁ ଚିନ୍ତନ କଲେ ସେଇଟା ହେଉଛି ଫିଲୋସଫି କିନ୍ତୁ ସେଥିପାଇଁ ଗୋଟେ ଲାବୋରେଟୋରୀ ଦରକାର ସେଠି ଯାଇକି ଯେଉଁ ଗ୍ୟାସ୍ ଲଗେଇବେ ଗ୍ୟାସ୍ ଲଗେଇବା ଜାଣିଥିବା ଦରକାର ଏବଂ କେଉଁ ମେନୁ କରିବେ ସେଥିପାଇଁ ସବୁ ଇନଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ଦରକାର ସେ ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟଟି କଲେ ତା ଚିନ୍ତାଟାକୁ ଯେତେବେଳେ ଫଙ୍କସନାଲ କଲେ ସେଇଟା ହେଉଛି ସାଇନ୍ସ ସରିଗଲାନି ତାକୁ ଯେତେବେଳେ ଆଦରରେ ପରସି ଦେବେ ସେଇଟା ହେଉଛି ରିଲିଜନ ତେଣୁ ସାଇନ୍ସ ଫିଲୋସଫି ରିଲିଜନ ଏଇଟା ଶାସ୍ତ୍ରରେ ନାହିଁ ଏଇଟା କୌଣସି କଲେଜ ୟୁନିଭର୍ସିଟି ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟରେ ନାହିଁ ଏଇଟା ଆଇନଷ୍ଟାଇନ ପାଖରେ ସରିଯାଇନି ୟୁ ଆର୍ ଅଲସୋ ଏ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ମ୍ୟାନ୍ with these 3 faculties. You are a man of science, you are a man of philosophy, and you are a man of religion. To a layman, ଗାଁର ଯେ ହଳ କରୁଛି ତାକୁ ବି ଯଦି ମୁଁ ବୁଝେଇବି ଫିଲୋସଫି ସାଇନ୍ସ ରିଲିଜନ କ'ଣ ବକ୍ତୃତା ଦରକାର ନାହିଁ ତାକୁ ମୁଁ କହିବି ତୁମେ ଯାହା ଚିନ୍ତା କରୁଛ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଫିଲୋସଫି ଚିନ୍ତା ନ କରିକି ଟିକେ ରହିପାରିବେନି ଓକେ ଯାହା କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ସାଇନ୍ସ ଏବଂ ଯେଉଁ ଭାବନାରେ କରୁଛ ଯେଉଁ ଆପଣ ଯେଉଁ କାମ କରୁଛନ୍ତି ତ କିଛି ପାଇଁ କରୁଥିବେ ନା ଯେଉଁ ଜନସେବା ହେଲା ତା ବଦଳରେ ଯେଉଁ ଜନସେବା ହେଲା ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ରିଲିଜନ ତ ସାଇନ୍ସ ଫିଲୋସଫି gives you knowledge, science prompts you for your activities and religion gives you feelings. ତେଣୁ ସାଇନ୍ସକୁ ଯଦି ଆମେ ଡିଫାଇନ୍ କରିବା ଦ ସିଷ୍ଟମାଟିକ୍ ନଲେଜ୍ ଅଫ୍ ଏନିଥିଙ୍ଗ ତେଣୁ କେବଳ ସେଇଟା ଏଇ କଜ୍ ଇଫେକ୍ଟର ସିଷ୍ଟମାଟିକ୍ ଏକ୍ସପ୍ଲାନେସନରେ ସୀମିତ ନୁହଁ ଆପଣ ଯେକୌଣସି ଜିନିଷକୁ ସିଷ୍ଟମାଟିକ୍ ଭାବରେ ଆଲୋଚନା କରିବେ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ସାଇନ୍ସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆସିଲାଣି ସାଇନ୍ସ ଅଫ୍ ସ୍ପିରିଚୁଆଲିଟି ତାର ଅର୍ଥ ସ୍ପିରିଚୁଆଲିଟି ବିଷୟରେ ଇଫ୍ ୟୁ ହାଭ୍ ସିଷ୍ଟମାଟିକ୍ ନଲେଜ୍ ଆବାଉଟ୍ ସ୍ପିରିଚୁଆଲିଟି ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ସାଇନ୍ସ ଅଫ୍ ସ୍ପିରିଚୁଆଲିଟି ସାଇନ୍ସ ଅଫ୍ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ଦ୍ୟାଟ୍ ମିନ୍ସ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ବିଷୟରେ ଆପଣ ଯଦି ସିଷ୍ଟମାଟିକ୍ ନଲେଜ୍ ରହିବ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ସାଇନ୍ସ ଅଫ୍ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ସାଇନ୍ସ ଅଫ୍ ସୋସିଓଲୋଜି ସାଇନ୍ସ ଅଫ୍ ଏଜୁକେସନ୍ ସାଇନ୍ସ ଅଫ୍ ଏନିଥିଙ୍ଗ ସାଇନ୍ସ ଅଫ୍ ସାଇକୋଲୋଜି ଆପଣ ଯେକୌଣସି ଫ୍ୟାକଲ୍ଟିରେ ଯଦି ଆପଣ ସିଷ୍ଟମାଟିକ୍ ଭାବରେ ଆଲୋଚନା କରିବେ ତର୍ଜମା କରିବେ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ସାଇନ୍ସ ତ ସାଇନ୍ସ ହେଉଛି ଗୋଟେ ବ୍ୟାପକ କିନ୍ତୁ
ताको मु जो साइंस फिलोसफी और रिलीजन मात्र 2 मिनट समय ताको मु क्लासिफाई करली साइंस कोन व्हाट इज साइंस ओके केतरा मते घंटे कह जाय आई विल टेक 1 आवर टू एक्सप्लेन व्हाट इज साइंस 1 आवर फॉर व्हाट इज फिलोसफी एंड 1 आवर फॉर व्हाट इज रिलीजन 3 दिन लागो मु 3 घंटा ताको मु 3 मिनट रे कहली तो साइंस टू ले मैन इज दैट साइंस कोन करछि आपण बा भगवान विश्वास करना दी टाइम विश्वास करना दी ना देखि परनो पचारे कोन ना देखि परनो केतना तो विश्वास करछन काई करना दी ना देखि परनो तो आपण तो साइंस कहूछि आपण एइटा गोटे स्पिरिट रे कहिले कि आ गोटे स्पिरिट रे आपण जमा मानु ना दी ना जा देखिबी जा देखिबी ता कहिबी जा एक्सपेरिमेंट करबी ता कहिबी और एक्सपेरिमेंट करिया पई हेले आपण गोटे कॉज रे खोजिबे गोटे इफेक्ट रे खोजिबे जोटी कॉज और इफेक्ट नाही सेठी आपण संतुष्ट नहते लोकडा मरियला सेटा कहि देला हबो एला पोस्टमॉर्टम हबो पोस्टमॉर्टम रे कॉज इफेक्ट रहइबो या खाइतला बोली मैं मरला और एति गोरु मरलानी या मरियार गोटे पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट बाहरले सेटा साइंटिफिक पोस्टमॉर्टम कोन पे हुए अरे डेथ और कॉज कोन बुझिपाले ना बुझिपाले तो कॉजल एक्सप्लेनेशन बा होची मोस्ट सिस्टमैटिक method according to science not according to philosophy सेमिति फिलोसफी सिस्टमैटिक कोन ना फिलोसफी जहा बोले ता चिंता करते फिलोसफी न सिस्टमैटिक थिंकिंग इज फिलोसफी सेमिति जे कोनसी जगह रे जेमिति देव को पूजा करते है रिलीजन न सिस्टमैटिक वे ऑफ जो वर्शिपिंग सिस्टमैटिक वे ऑफ वर्शिपिंग सेति पा हिंदू जे हम कहू जे क्रिश्चियनिटी कहू काहे कि ना सिस्टमैटिक वे ऑफ वर्शिपिंग ताकर सिस्टमैटिक भावना रही है दे आर हिंदूज दे आर क्रिश्चियंस मुस्लिम्स एक्सेट्रा बुझेला ना नहीं आउ कुछ अच्छे सेकंड क्वेश्चन थिला जोडा हमरो जेनाबो कहले जेनाबो जहा कहले एंटायर स्पीच रे म सेया ही कहछि तथापि म आउतरे कहि दोचे वेरी गुड क्वेश्चन एंड वेरी ब्रिलियंट क्वेश्चन से कहउछन्ती जे नेचर एज ए होल नेचर एज ए होल जो कॉस्मिक तक हम कहते कॉस्मिक बोले कहते कॉस्मोस बोले कहते एवं जे इंडिविजुअल नेचर अछि कॉस्मिक नेचर जदि अधिक पावरफुल हला तबे इंडिविजुअल नेचर को से इंपैक्ट करि पाउछि कि नाही एटा तो मो एंटायर स्पीच रे कहि छी जे दे एक्जिस्ट एंड फंक्शन विदाउट ह्यूमन इंटरफेरेंस तार अर्थ जे सब बेले आपन को कबलित करि रखि छी आपण ता आपण गोटे मुहूर्त आपण अन्य मानस कहि जे नेचर हम खाइ जीवो सर मु से कथा कहछि मु कहया कथा से जो नेचर ये जो बाह्य नेचर किछ प्रभावित करछि धरन आपण कहउछ कि फिजिकल नेचर ऊपर लोग भाबु रागी होछि ई सब जिनिस यदि प्रकृति किछ ता ऊपर कंट्रोल अछि कि प्रभावित करछि शरीर रे डिस्कशन टाइम मोर कहया कथा एटा अछि ना नाही जब ना हां मु सही कथा आगे सही क्वेश्चन अच्छी माने यू आर हेल्पलेस अच्छी माने यू आर हेल्पलेस बट you should interfere if you interfere you are a man of culture if you do not interfere you are not a man of culture you are a layman you are just like an animals do not interfere you should interfere आपन को कबलित कर रखिछि राग क्रोध भय ये सब गुडी को कबलित कर रखिछि आपन टिके अन्यमनस्क हे जिवे आपन सर्वनाश कर दबो प्लीज बी केयरफुल एवं थर्ड क्वेश्चन थिला जो समराइजिंग सेटा हচ্ছে एक्चुअली कोन मु खोला कथा को सत्य कथा कहूची जने स्पीकर घंटे कहला परे टिके 5 मिनिट रेस्ट दरकार एटा माने मोर आत्म कथा घंटा धरा हम स्पीच दे देलु तापर टिके 5 मिनिट रेस्ट दरकार से 5 मिनिट भीतर कोन हुए टिके पानी पी देले टिके एनर्जी आसे पुणी क्वेश्चन आंसर आसो क्वेश्चन आंसर जोड़े आसी पारे 10टा भी आसी पारे पुणी आउ जो आधा घंटे इंटरेक्शन हबो सेति पई गोटे मेंटल स्तर प्रस्तुति हुए कोई तो बड़ बड़ स्पीकर मानकर तार आवश्यकता न किंतु मो मते ताको 5 मिनिट समय देला कथा देले कोन हबो जते बड़ स्पीकर तो हितौ से टिके दर एनर्जी जनरेट हला से पुणी हमको जस्टिस दे परिबो ये ला गोटे ला प्रैक्टिकल पर्पस सेकंड कथा हला स्पीकर जहा कहि देले सेटा को 5 मिनिट रे समराइज कर देले कोन हुए तार सिनॉप्सिस टा कैच करी हुए
तुम क्वेश्चन पचारे सुविधा हुए सीटा केतबेले 5 मिनट टिके लिंगर भेजी अछि Today it was for 20 minutes. Yes. Main attraction always lies with the speaker. Thank you for your suggestion. We will restrict to that 10 minutes. 10 minutes चलिबो मैं आपन पचार छी आपन जा कहि दा 10 मिनिट हो कि No, according to the gravity of the speech, no? Gravity of the speech, if it is required, then it's okay, 10 minutes okay. so today you think it was not required Actually, नहीं समझे तो 10 मिनिट रखिए 10 मिनिट रखले कोन हबो ना किछि लोक सपोज लेट रे आछछन्ती बा बुझी पार नांती धर इंग्लिश रे कहला बुझो त बुझी another thing, sir. When the speaker is speaking, he has his own knowledge what he is speaking. So while summarizing or while giving his speech, we shouldn't put anything more than that. It is a disrespect to the speaker. ठीक थैंक यू फॉर योर सजेशन बट दैट इज द सेरा टोटली अबोलिश करी हबनी काहे करी हबनी सेरा मन बोले हे जिवो काहे कि ना डायस रे केवल स्पीकर बसिकरी ऑर्गेनाइज कर परबे नाही वन प्रेसिडेंट शुड द प्रेसिडेंट हरले कोन कहले हमर माने अभिभावक माने गार्डियन बाप तुल्य एगले फादर न रहिले हबनी स्पीकर कहा को नै गोटे मीटिंग शुड बी कंडक्टेड and the president is the guardian of the meeting तो स्पीकर जहाँ किसी कहिबे तीन दिन सब प्रेसिडेंट करिया उचित न गोटे होची मोले कला कली कहूची भाबिनो तो मीटिंग इज ओवर एटा मोले कला कला कहूची स्पीकर कथा कहसला परे प्रेसिडेंट को जदि किछि तार अपोजिट कथा कहयार अछि he should ask question to the speaker he should not address here नंबर 1 आपण जदि स्पीकर सहित एकमत नहंती ताले आपण सेठी बसिकरी स्पीकर को पचारंतु बा एठी आसी स्पीकर को पचारंतु प्रमोद बाबू दिस इज माय क्वेश्चन टू यू प्रमोद बाबू हरिओ को गोपाल दिस इज माय क्वेश्चन टू यू आई एम नॉट वन विथ यू बट ही शुड नॉट एड्रेस इन ए पैरेलल वे दैट वाज नॉट डन टुडे इना पूरा वे अनेक जगह रे सेना मते भल लागेनी एवं सेकंड थिंग होची how going we should not allow it it's a subjective policy we should not generate thank you for your suggestion एमती सजेशन दो थांतु एवं हम अनुष्ठान प्रति टिके दया रखितो आसुदा subjective आ किसी क्वेश्चन अछि थैंक यू सर बहुत माननीय उमाबाबू प्रथमे समस्त ठारू क्षमा भिक्षा मागी नेउछि मोर आज ये सभारे बहुत विलंब उपस्थित हवा बड़ लज्जाकर कथा और निजर गोटे मीटिंग थिला यूथ हॉस्टेल बहुत विलंब हो गला एठी मोर गोटे कार्यक्रम रही जिते मु सचेतन थिले भी आसीपारे ना आज मोर आ गए दुर्भाग्य एडे सुंदर आलोचना मुझे अंशग्रहण कर शुणी पारे ना से मोपाई गोटे दुख दिन आज आपण प्राय 6:30 बेलू एजाब समस्ते मंत्रमुग्ध हो प्रमोद बाबूर भाषण मनुष्य एवं प्रकृति यापर जो दीर्घ आलोचना आपण मैंने शुणी निश्चित भाव में आपण से तल्लीन थे एवं सर्वोपरि प्रसन्न भाईनांकर पौराहित्य आज ये कार्यक्रम बड़ सुंदर भाव में निश्चित होती आपण मानकर आलाप आलोचन मुझा ही जापारि से समस्त को मो अनुष्ठान तरफ धन्यवाद और कृतज्ञता ज्ञापन कर सहित गोटे साधारण सूचना मोर व्यक्तिगत मत रखुचे ये सूचना दूची ये समस्त कार्यक्रम आमर
चलवा ये गतिशील रही आम गोटे जो देय रही अनुष्ठान प्रति आम मैंने से प्रति सचेतन हवा दरकार। बोध हुए अद्यावधि आम से बाबद बहुत परिमाण अचेतन से प्रति आम कई दायित्व निर्वाह करूना। तेणु मोर आनुष्ठानिक भाव में समस्त अनुरोध जो मैंने यार सभ्य देय वार्षिक देय दे पारि नाहंती ताहा यथा मते प्रमोद बाबू को देले आमे आउरी बहुत कथा करि परिबा। बहुत चिंता रही एवं मोर विश्वास आपण माने याकू दायित्वर सहित श्रद्धार सहित समापन करेंगे। समस्त को धन्यवाद नमस्कार। एवं समस्त अनुरोध हाईटी व्यवस्था रही समस्ते आम सहित एकात्म नमस्कार।